भुगतान न होने से खफा रेल ठेकेदार आज करेंगे सांकेतिक हड़ताल। आज़ादी के बाद रेलवे के ऐसे बदतर हालात अब से पूर्व कभी नहीं रहे। आपको ज्ञात होगा कि रेलवे अपना तमाम कार्य ठेकेदारों के माध्यम से करवाती है। यहाँ तक कि ट्रक आदि की भी व्यवस्था रेलवे के लिए ठेकेदार ही करते हैं। एक तरह से रेलवे अपना तमाम कार्य ठेकेदारों के माध्यम से करवाती है। नियमानुसार निर्माण परियोजनाओं और सुविधा सप्लाई के बिलों का भुगतान 1 महीने में किया जाता रहा है, लेकिन वर्तमान हालात यह है कि 4-5 महीने से कोई भुगतान नहीं किया जा रहा है। मुंबई डिवीजन का हाल तो इससे भी बुरा है। भुगतान आगे कब किया जाएगा, इसका रेल प्रशासन व सरकार की ओर से कोई जवाब नहीं दिया जा रहा है। भुगतान न होने की स्थिति में ठेकेदार अपना सारा बजट कार्यों में लगा चुके हैं। मजदूर उनसे अपना भुगतान करने की मांग कर रहे हैं। होली का त्यौहार नज़दीक है, ऐसे में मजदूरों ने भी कार्य करने से इनकार कर दिया है। ऐसी स्थिति में आज रेलवे ठेकेदार देश स्तरीय सांकेतिक हड़ताल करेंगे। आइए देखते हैं स्टार मीडिया की एक खास रिपोर्ट। भुगतान पिछले काफी दिनों से रुके हुए हैं। लगभग 25,000 करोड़ रुपए की धनराशि है जो रुकी हुई है। हम रेल प्रशासन से अनुरोध करते हैं कि वो तुरंत उनका भुगतान किया जाए, क्योंकि ठेकेदारों के सामने उनके स्टाफ के पेमेंट की और लेबर के भुगतान की भी समस्या और सप्लायर्स के पेमेंट की समस्या आ चुकी है। अगर हम लोग इसके लिए 6 मार्च को सांकेतिक हड़ताल रखेंगे। पूरे देश भर के काम, रेलवे के जितने भी काम है 6 तारीख को 6 मार्च को बंद रहेंगे। और होली तक यदि हम लोगों का भुगतान नहीं हुआ तो उसके बाद हम लोग मजबूर हो जाएंगे अपने सारे काम बंद करने के लिए। हमारी मजबूरी है, वो सब काम बंद हो जाएंगे। हमारा स्टाफ, हमारी लेबर, कोई भी बिना भुगतान के काम करने के लिए तैयार। देखिए, इंडिविजुअली देश भर के काम है, ये कोई 1 या 2 काम नहीं है। जैसे अभी आपको बताया गाजियाबाद का ही, अगर क्योंकि पर्टिकुलरली जैसे दृष्टि से आप पूछना चाह रहे हैं तो गाजियाबाद में है, जैसे 3rd FOB बनना है, उस पर फंड नहीं है। इसी तरह से बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं यहाँ, क्योंकि उसमें मैंने आपको भी बताई थी, उनके फंड करने का अलग अलग तरीका है। डबलिंग का होता है, वो फाइनेंस्ड होते हैं। जो फाइनेंस प्रोजेक्ट है उनमें पैसा है, जो किसी से जैसे GDA से धोबी घाट है, उस पर GDA से क्योंकि डिपॉजिट वर्क है, उस पर पैसा है। लेकिन अगर रेलवे की बिल्डिंग बन रही है, अब वह गाजियाबाद में स्टेशन बनना है, उसके डेवलपमेंट के सब काम रुक गए, उनके पास पैसा नहीं है। इस तरह से जितने FOB, जितने कोई भी काम चल रहे हैं, वो सबके सब काम कर रहे हैं। कितने ठेकेदार कॉन्ट्रैक्टर हैं? करीब 5,000 ठेकेदार हैं देश भर के, क्योंकि ये कोई एक जगह का नहीं है, पूरे देश का है। 5,000 ठेकेदार हैं, वो सब इससे प्रभावित है। उनका सब स्टाफ, सब उनकी लेबर, सब लोग इससे प्रभावित। सबसे बात वो हम लोगों की एक राष्ट्रीय एसोसिएशन है, उसका आज के टाइम पे इस समय जो हो रहा है, तो ये देश भर में दूसरे जगह भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। 6 तारीख को मांग सांकेतिक है, अगर उसके बाद भी कुछ नहीं होता है तो फिर आगे की गारंटी है? फिर आगे तो बिल्कुल काम बंद हो ही जाएंगे। हाल ही में सर एक ठेकेदार ने सुसाइड भी किया है, वजह क्या रही और कब से पेमेंट आपकी रुकी हुई है? उससे ठेकेदार, जो वहाँ ठेकेदार है, उनकी वजह क्या है कि वो एक तो पेमेंट नहीं हो रही है, 5-5, 6-6 महीने हो गए पेमेंट नहीं हो रही है। उसके बाद जो रेलवे के अधिकारी हैं वो उन पर इतना प्रेशर बनाते हैं काम करने के लिए, आप करिए, आप नहीं करेंगे तो हम आपको 7 डे नोटिस दे देंगे, आपका वर्क टर्मिनेट कर देंगे। जब ठेकेदार काम करने के छोटे छोटे मेंटेनेंस के रेलवे के बहुत सारे काम होते हैं। हर एक डिवीजन के अंदर करोड़ों रुपए का, अरबों रुपए का काम होता है हर डिवीजन में। उसमें छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्टर्स जो ट्रैक का काम करते हैं, मेंटेनेंस का काम करते हैं। जैसे आप लोग देखते हैं ट्रैक पे पेट्रोलिंग का काम भी रोज होता है। छोटे से 20 लाख का किसी का पेमेंट है, किसी का 10 लाख का है। बहुत ऐसे छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्टर हैं जो मेंटेनेंस का काम करते हैं, जोन मेंटेनेंस का, जोनल वर्क करते हैं, ट्रैक का काम करते हैं और ट्रैक मेंटेनेंस का काम करते हैं, बैलेंस का काम करते हैं। बहुत तरह के मिसलेनियस जॉब्स हैं डिवीजन के अंदर। वो ज्यादा सफर है, उनके पैसे ज्यादा रुके। वो कोई प्रोजेक्ट नहीं है, वो रेवेन्यू का पैसा है। अब हालात ये हो गए रेलवे में कि आप रेवेन्यू का पैसा नहीं देते। रेवेन्यू का पैसा क्या है? रेवेन्यू मतलब आपका घर का खर्चा। घर का खर्चा आप 1 महीना घर में अगर परिवार में पैसा नहीं देंगे तो कैसे चलेगा? वो रेवेन्यू के काम के लिए इनके पास पैसा नहीं है। छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्टर इतने प्रताड़ित हैं कि हम आपको बता नहीं सकते। बहुत ज्यादा कॉन्ट्रैक्टर्स प्रताड़ित हैं इससे। ठीक है, और दिल्ली NCR के लिए नहीं आए। ये बालकृष्ण जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, ये हमारे राष्ट्रीय सेक्रेटरी हैं। ऑल इंडिया में घूम घूम के लोगों का देखते हैं, कंट्रैक्टर का देखते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि जो मैं पहले भी बोला हूँ, ये भाई राजेश जी बोलते हैं, भाई बालकृष्ण जी भी बोलते हैं, भाई टेंडर फ्लोट नहीं करने चाहिए।
अगर मान लो टेंडर फ्लोट कर दिया, उसका फंड होना चाहिए उनके पास। तीसरी बात, अभी मान लो सरकार ने गलती कर दी है, रेलवे ने गलती कर दी है, उसके लिए प्रेशर ना करें, हमारी सिक्योरिटी रिलीज कर दें और उन कॉन्ट्रैक्ट को क्लोज कर दें। एक 2 साल से हम लोग बैठे हैं, लेकिन उनके पास फंड ही नहीं है। जैसे आरओबी के अंदर फंड नहीं है, एक आरओबी हमारा बरेली का एग्जीक्यूट होना था, उसके 1 साल के बैठे हैं, मशीनरी खड़ी है, लेकिन फंड ही नहीं है और लोग रिलीज ही नहीं करे। बिल बने पड़े, कहते हैं जी अप्रैल में आएंगे। भाई उन्होंने काम कराना है तो बोलते हैं 24 घंटे काम करो, दिन में भी काम करो, रात में भी काम करो। हमारे सुपरवाइजर के एक ही श्यामलाल कंट्रैक्टर है, स्वास्थ्य वाले, उसकी पिटाई भी कर दी उन लोगों ने। लेकिन फिर भी हमने सोचा भाई चलो काम नहीं रुकना चाहिए, सरकार का काम है, भारत देश का काम है, हमारी रेल का काम है। लेकिन ये उन लोगों को सोचनी चाहिए भाई आप टेंडर फ्लोट ना करें और करती हैं तो उनको क्लोज करें, विद कॉम्पनसेशन क्लोज करें।